एक परिंदा बहुत समय से ट्रेन खड़ा देखकर उसी पर घोंसला लगा देता है। कुछ समय बाद अंडा दे देता है, कुछ समय बाद बच्चा दे देता है, कुछ समय बाद आहार लेने बाहर निकलता है, कुछ समय के बाद ट्रेन ही चल पड़ता है, कुछ समय बाद लौट के आता है, इधर उधर भटकता है। एक माँ का दर्द माँ ही समझता है। उदास होकर एक डाल पर बैठ जाता है। कुछ समय बाद ट्रेन वापस आता है, बहुत खुश होता है। फिर वो घोंसला को एक डाल पर लगाता है। कोई लाइक शेयर नहीं करता, बहुत रोता है। एक माँ का दर्द